लो जी स्वराज आ रहा है, फुल लोडी ट्रॉली। लगभग 200 क्विंटल वेट है इसके अंदर। महेंद्र आ रहा है जी 585। सामने आ रहा है अर्जुन और सामने है काफ़ी खतरनाक चढ़ाई। वेट की बात करूँ तो लगभग 200 क्विंटल वेट है इसके अंदर। ब्रिज की चढ़ाई है, काफ़ी खतरनाक चढ़ाई है।